Applause. या लुकिया लुकिया और लुकियो चलो चलो अंदर, बहुत बहुत शुभकामनाएं। दादा से खुद बोले कि तुमने अगर मेरी वाइफ का सपोर्ट नहीं होता तो मैं इतना बड़ा आदमी, मैं मेरे जो ऑब्जेक्ट हो कुछ भी नहीं होते, क्योंकि वो तो देवर तो उन्होंने भेजी जब राजराज सिंह ने करे पैसे शॉर्ट थे, लेकिन बात उसके लिए उन्होंने दादा साहब ने एम्पावर वुमेन एम्पावरमेंट का उनको भरोसा एम्पावर किया अपने वाइफ को सिखाया, और there was the extended family of Raja Harishchandra, artists, all the people. They used to have food also. So, sabka khana bana ke, 50, 60, 70 people ka. Meri nani, his wife, with help of one, two assistants, she used to prepare khana. Then at very late night, she used to do the punching, hole, making holes to the films. Because that time, the films we used to get was not either holes on either side. So that tedious job of making holes, she was doing by the punching machine, and 2 hours it used to take, and her hands used to get weird. Not only that, she used to develop the film. Dasar has to go shoulder with Kosa Kosa solution medalinga, wapas usko wash, glycerin to water, again that plain water wash, then diaphragm, all this technical thing. But she has learned, and she started also, learned also shooting, how to shoot. And that time there was not days of the reflector nahi thi. So jab bhi outdoor shoot mein this lady used to stand for hours together in scorching heat, taking the white sheet in our hand for hours together as a reflector. So what not she was doing. So I think it's not just him, I think it's the entire family here. So therefore, yes. I always say he's the father of Indian film. And my grandmother is the mother of Indian film industry. And I can say this is the first time in the world of film, cinema history. Pioneer efforts is by full family. Exactly. Dada Sahib, his wife, then his children also played quite a lot, but they acted in his film. Dada Sahib khud bole ki jo dino mein mere chokre ne बच्चे ने खिलौनों के साथ खेलना चाहिए। Unfortunately, I was forced to work them in my factory. वो factory बोलते थे स्टूडियो के लिए। So see, full family was after that, and see to the sacrifice of these people, one should never forget what we can say. Help of 20,000 he met Raja Harishchandra. Now the industry is done on 20,000 crores. So we should not forget the sacrifice and lead the world in terms of making maximum films. But I feel, that his
Everybody knows you, your generation may not be knowing much about Dasa Phalke. Bas, unhone pehli film bane, unke naam pe bada award hai. But he is beyond award. That's what I would say. So people should know more about it. Therefore, today at ND Studio, I will be releasing the listing, first part of the Dada Sahib Phalke ke unknown kisse. That will be 9 parts. So first part I will be releasing tonight. And वो वायरल हो जाएगा और मैं 9 पार्ट्स में उसका पूरा आपको पता चलेगा कि हाउ हिज लाइफ वाज देयर सतक्षी आई डोंट नो सतक्षी हैज कम स्पीयरमेंट एंकर शी वाज बट शी हैज नॉट कम हियर तो मेरे ख्याल से ये चीज जाना चाहिए दैट फ्रॉम दैट वी कैन बी रोल मॉडल फॉर सो मेनी फ्रॉम दैट वी कैन गेट मोर फाल्के फाल्के इज इंस्टिंक्ट टू डू समथिंग न्यू दैट्स व्हाट आई थिंक मोर फाल्के शुड कम इट सिग्निफाइज या समथिंग I'm sure about it, that we can go to Oscar also. If we you like lesson, we can tell government to have a lesson. Even the institute also I told. Basic information, I will come, I told him, I will come Thursday and I will brief about Dasa Phalke. Because they should know first. Who is Dasa Phalke? Why is called pioneer? What? Yeah, I say usne. Then people can derive so many things. Even I have derived so much sikhaya. It's never late in your life. He was 40 plus, he had 2 kids when he decided to make this Swadeshi film. His wallets were empty. Situation was not tailor-made. He converted it. Situation cannot be tailor-made. You always think, Arey, badal jayega, we'll wait for. Not like that. And Dasa had done that. And against all odds, So many problems. Even उन्होंने अपने घर की जो अनवांटेड चीज उनको बेचनी पड़ी ड्यू टू शॉर्टेज ऑफ फंड ये फर्नीचर ज्यादा ना बेच दो यूटेंसिल ज्यादा ना बेच दो टिल दैट पॉइंट तो मेरे ख्याल से ये सब सैक्रिफाइस के ऊपर से ही उन्होंने जो मतलब एक स्वदेशी फिल्म का एक राजा रिश्वत की नींव डाली और बस वो डिड लुक बिहाइंड दैट्स व्हाट आई फील लाइक Definitely all his blessing and I am very thankful to Navaji. He, the person who never forget, he forgets, he is not forgetting the roots. He is not forgetting the roots. When he came and he told me, I am calling you as a representative of the Dasa. I was emotional that time. I know, I understand. I was crying. Well, hats off to you. Because first time it had happened, somebody in 1927, my grandfather in one of the interview told, there should be one institute that will impart training of the how to make films. 100%. Then 61, this film institute has come, and then other has come. And I am very happy today that I am that with my hands, and I transfer all this honor to my grandfather. This honor blessings will be always with you and all of you. So you won't look behind. I feel this institute will grow more and more, and your holy name suggests it's a very holy. Yeah. So no problem. All the best for this institute. And आप लोगों को बताना चाहूँगा कि जो एक बहुत ही फिल्म उन्होंने बनाई थी उसका नाम था सर आप भी रहिए आप बना किया होता है आप बीच में सर आप इधर आइए सर थोड़ा सा अरे हाँ अच्छा लगेगा मैंने कहा हाँ मेन बत्ती नहीं है ना सर मेन बत्ती नहीं है सभी लोग हाँ मेन बत्ती नहीं है यस हो गया मोमबत्ती नहीं क्या करेगा चले जाएगा भाई आप भी लगाइए वो समझ रहा कम अभी क्या प्लीज क्लोज प्लीज हां मैं Hey, good. Thank you. Be careful.
थोड़ा पीछे एक फोटो साथ में या लुक सेंटर सामने स्माइल अरे भाई वो पुराना स्टाइल है वो तब तक नहीं होता तब तक सस्ता बैठेगा सर आप भी वो मुझे डांटे इधर देखिए इधर ओके सबसे पहली बात तो है कि आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया और सर का बहुत शुक्रिया फाल्के साहब का बहुत शुक्रिया कि आए इन्होंने इस इंटरनेशनल फिल्म स्कूल की ओपनिंग की जो मेरा एक बहुत सपना था और मेरे सभी साथियों का सपना था कि हम करें तो हम कभी अपने रूट्स को नहीं भूलें और हमारे रूट्स की शुरुआत जो है वो दादा साहब फाल्के जी से शुरू होती है तो उनको तो हम कभी ज़िंदगी में भूल नहीं पाएंगे और किसी को भूलना भी नहीं चाहिए। अब दूसरी बात जो ये होली रिवर इंटरनेशनल फिल्म स्कूल है जो एफिलिएटेड टू जॉर्डन रिवर यूनिवर्सिटी यूएसएस है सो इसमें हम स्पेसिफिकली एक्टिंग थिएटर एक्टिंग से फिल्म एक्टिंग एंड बेसिक से एडवांस ये सब 3 महीने के कोर्स में पढ़ाने वाले हैं और फिर स्पेशलाइज करने वाले हैं कि क्या फ़र्क है एक साधारण एक्टिंग में और फिर क्या फ़र्क है बॉलीवुड एक्टिंग में बॉलीवुड एक्टिंग किसको कहा जाता है ये हम यहाँ पर पढ़ाने वाले हैं क्योंकि मेरा जो तजुर्बा रहा मैंने हर जॉनरे की फ़िल्म बनाई हर जॉनरे की फ़िल्म का हिस्सा रहा सुपरस्टार को बनते हुए देखा सुपरस्टार्स के साथ काम किया सो प्रैक्टिकली वो अनुभव ही मैं सिखाने वाला हूँ क्योंकि जब 2014 में मुझे दादा साहब फाल्के जी की ट्रॉफी अवार्ड मिला था उसी रात मैंने तय किया था कि अब टाइम आ गया कि ये फाल्के साहब जी का जो सपना है उसको और आगे लेकर जाया जाए और सही मायने में कला क्या है वो लोगों तक पहुंचाई जाए। चंद्रशेखर जी आज यहाँ पर आए दादा साहब फाल्के हु इज नोन एज फादर ऑफ इंडियन सिनेमा आज की बर्थ एनिवर्सरी है और आज यहाँ पर होली रिवर एक्टिंग इंस्टीट्यूट है इंटरनेशनल उसकी ओपनिंग आपके हाथों हो रही है हाउ डू यू फील एंड व्हाट हैव टू से अबाउट नवकुमार राजू वेल आई एम वेरी मच ऑनर्ड आई एम क्वाइट इमोशनल टुडे बिकॉज रिमेंबरिंग माय grandfather on this auspicious day, on his birthday, and tons of thanks to Navji, what I can say. Because the first time institute people asked, taking his blessings. Till now nobody has bothered, as if they had come from the earth. But he has set the ball rolling. He has given the message, don't forget your roots. And I'm very much proud of that. And I'm giving the blessing. I'm sure that his blessing will be always with you and your students. Whoever comes here, over here definitely unko kahan ka break milega hi. Ye mera ek ye hai. And I wish him and his students best of luck. लेकिन जिन्होंने इस फिल्म इंडस्ट्री को चलाया शुरुआत की उनके बारे में जानकारी होना कितना महत्वपूर्ण है आप बताइए। देखिए सबसे बड़ी बात है कि
मैं फिर कहूँगा कि अगर वो नहीं होते, उनका वो विज़न नहीं होता, उन्होंने अपनी ज़िंदगी नहीं त्यागी होती, पूरी फैमिली की ज़िंदगी नहीं उसके साथ त्यागी होती, तो आज हम में से कोई भी यहाँ नहीं होता, और आज ये जो मिलियन ट्रिलियंस का जो ये बिज़नेस और परिवार है, शायद ये भी नहीं होता। सो किसी को भी अगर चाहिए कि वो आगे बढ़े, तो बिना रूट्स के आगे नहीं बढ़ सकता। सो हमारा जो रूट है वो वहीं से शुरू होता है, फाल्के साहब जी से। और ख़ास करके जब मैं पढ़ाता हूँ तो मेरे यहाँ पर स्पेशली हरिश्चंद्रा जी फैक्ट्री, इसके ऊपर पूरा का पूरा एक सेशन, एक वीक की क्लास होती है। उस एक वीक में पूरी बातें समझाई जाती है कि किस तरीके से इन्होंने सोचा होगा। जब भी मेरे पास वक्त मिलता है, मैं ज़रूर उनको पढ़ता हूँ, उनके बारे में जानने की कोशिश करता हूँ। जब मैं सर से पहली बार सर के घर मिला और जो कुछ बातें उनके बारे में पता चली, तो मैं रात भर बहुत डिस्टर्ब हुआ कि अरे यार, एक आदमी जिसने मतलब फादर ऑफ इंडियन सिनेमा, मुझे ऐसा लगता है कि हर फिल्म इंस्टीट्यूट, हर जगह उनकी अगर आप स्टैचू नहीं रख सकते, तो कम से कम उनकी एक पिक्चर तो आपके दिल में और आपके स्टूडियो में होनी चाहिए। क्योंकि अगर वो मार्ग नहीं दिखाते और वो यहाँ से लंदन तक की यात्रा नहीं करते और वो विज़न लेके अपने देश में नहीं आते और ये नहीं सोचते कि हम कब तक दूसरे का सिनेमा देखेंगे, वो दिन कब आएगा जब हम खुद का सिनेमा बनाएंगे, खुद के एक्टर्स पैदा करेंगे। आप सोचिए कि जब उनको एक्टर की डिफिकल्टी हुई थी, उन्होंने खुद एक्ट किया, स्वदेशी सिनेमा, यस स्वदेशी, उन्होंने खुद स्क्रीन प्ले लिखा। जब उनको लगा कि यार ये कैमरा कौन ऑपरेट करेगा, वो खुद कैमरामैन बन गए। उस समय की वो परेशानी तो देखिए, आत्मनिर्भर रहा मोदी जी। सो वही बात है सर कि इन चीज़ों को कभी भी नहीं भुलाया जाएगा। न कोई शख्स भुला सकता जो कला प्रेमी है, जो सच्चा कला प्रेमी है, और जो कोई इंस्टीट्यूट, यूनिवर्सिटी, इंटरनेशनल फिल्म स्कूल चला रहा है, वो कोई भी इस बात को नहीं भुला पाएगा। देखिए, हमारी जो इंटरनेशनल ये फिल्म स्कूल है, लर्न एंड अर्न, इस पर चलती है। सो हमने, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने, मंदार जी ने, आदित्य जी ने, हम तीनों ने बैठकर ये डिसाइड किया कि देखो, हम 23 बच्चे तक तो ठीक है, पेट जो भी हुआ, पर हर बैच में 2 बच्चे वो होंगे जो दादा साहेब फाल्के जी को डेडिकेटेड होंगे और उनकी स्कॉलरशिप पूरी की पूरी हमारा इंस्टीट्यूट बेयर करेगा। क्योंकि कई मैंने देखे कलाकार ऐसे हैं जो वाकई में बहुत कला में निपुण हैं, पर किसी न किसी वजह से रुक जाते। क्यों? क्योंकि सर, हमको आपके इंस्टीट्यूट में पे करने के लिए हमारे पास इस वक्त सहूलियत नहीं है। तो मैं नहीं चाहता कि कोई दूसरा दादा साहब फाल्के बनने से चूक जाए। सो मैं और मेरी इंटरनेशनल ये होली रिवर स्कूल उनको सपोर्ट करेगी उनके विज़न तक, उनके सपनों तक पहुंचने के लिए। मैं किसी ने पूछा था कि दादा साहब के बारे में जानकारी होनी चाहिए, तो यही एक हम एक वीडियो बना, आज रिलीज है उसका एनडी स्टूडियो में, फर्स्ट पार्ट ऑफ द दादा साहब फाल्के के अनसुने किस्से, दैट विल बी ऑफ 10 मिनट्स इन 9 पार्ट्स, बट फर्स्ट पार्ट विल बी रिलीज टुडे। तो मेरे ख्याल से ये भी वीडियो वायरल हो जाएगा, तो दादा साहब के बारे में और भी जानकारी। तो ये मैं इनको ही बोलोगे कि आपको स्टूडेंट से भी, आप पहले यहाँ आने से पहले ये भी बताइए, और बाद में आपका जो प्लान है वो यू कैन कैरी आउट। सो बेसिक दे विल कम टू नो रिगार्डिंग द लाइफ ऑफ द फाल्के, हाउ ही फेस द स्ट्रगल, दैट इज द रीजन सर कि हमने कोर्स शुरू करने के पहले हमने इंस्टीट्यूट का शुभारंभ ही उनके नाम से किया है। जी एग्जैक्टली एग्जैक्टली, यस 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 सर, आज उनकी जन्म थी 152, यस। आप उनकी जितने शुक्रगुजार हैं, मतलब कि उनके लेगेसी से आपके यहाँ पर हाँ, मैं बताना चाहूँगा कि जब मैंने सर को पहली बार फ़ोन किया और सोल भाई से मैंने नंबर लिया, तो ना बोला मैं इतना बिजी हाँ, सो मैं जब इनको फ़ोन किया तो इन्होंने कहा यार आप लोग थोड़ा लेट हो गए, मेरे तो ऑलरेडी शेड्यूल टाइट था, तो मुझे फिल्म सिटी जाना है, कर्जे जाना है। सो मैंने कहा सर क्या मैं आपसे 5 मिनट मिल सकता हूँ, तो बोले आइए। सो
पूरे दिन एक्साइटमेंट रही और सकारात्मक सोच थोड़ी सी हिलती डुलती रही कि अगर मना कर दिया तो क्या करेंगे, अगर बोल दिया तो मैं 10 दिन बाद आऊँगा तो क्या करेंगे। सो हम हमारी बोर्ड टीम सब रेडी थे, अगर 10 दिन बाद भी टाइम देंगे तो हम कोर्स को डिले करेंगे, लेकिन शुरुआत ओपनिंग तो इन्हीं के हाथ से होगी, ये डिसाइडेड था। बिकॉज आप सोच के देखिए आज कितना बड़ा ऐतिहासिक दिन है ये, कि जिन्होंने इंडियन सिनेमा की शुरुआत की उनके पोते आज हमारे साथ हैं। इससे बड़ा दिन होली रिवर इंटरनेशनल फिल्म स्कूल के लिए क्या हो सकता है। सर आप क्या चाहते हो, मतलब कि दादा साहब फाल्के जी ने जो काम किया वो तो अनगिनत है और क्योंकि उनको बाया नहीं कर सके, उनके बहुत सारे ड्यूटी हैं, आपने इस चीज को आगे ले की जानी के लिए या फिर गवर्नमेंट लेवल पर व्हाट आर द थिंग्स दैट इज गोइंग ऑन इन आईटी जो आपने बहुत दादा साहब फाल्के के बारे में मेरे ख्याल से I'm very much thankful to government of India that they started the big award in 69. मैं तो ऐसे बोलता हूँ अगर वो अवार्ड नहीं होता था तो मेरे ग्रैंड फादर रिसर्च बुक में जाते थे, बिकॉज द वे द बिग पीपल्स आर गेटिंग द अवार्ड, उनके नाम देख लीजिए तो मेरे ख्याल से अवार्ड की शान भी बढ़ गई है। तो आई एम वेरी मच थैंकफुल टू गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, द 100th बर्थ एनिवर्सरी दे स्टार्टेड इन 69। तो मेरे ख्याल से ऐसे ही दादा साहब फाल्के की और भी कुछ चीज़ है उनके बारे में मेरे ख्याल से गवर्नमेंट ने एक लेसन भी स्कूल लेवल पे होना चाहिए, बेसिक लेसन कि दादा साहब फाल्के कौन थे इन शॉर्ट, तो दे विल बी वेरी क्यूरियस व्हाई वी कैन नॉट ऑल्सो ट्राई गोइंग समथिंग टू डू फॉर फिल्म दे आर ओके विद दैट। और कुछ आगे भी ये कर सकते हैं कि उनके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा कुछ बुक्स तो बहुत सारे हैं फिर भी वो ट्रांसलेट होनी चाहिए। क्या है कि हिंदी में अब तक दादा साहब फाल्के के बारे में बुक नहीं है, मराठी में देर आर 7-8 सो इंग्लिश में तो है लेकिन हिंदी में मैं कोई लेखक है तो उनको मैं ये करता हूँ, तो हिंदी लैंग्वेज बहुत लोग बोलते हैं और इंटरनेशनल लेवल पे उनका नाम तो है ही, लेकिन मेरे ख्याल से उनको मैं हमेशा बोलता हूँ तो उनका मरण प्रांत भारत रत्न भी मैं बोलते रहता हूँ हमेशा कि उनको भारत रत्न मिलना चाहिए। क्या नहीं दिया आप दादा साहब फाल्के ने स्टार को स्टारडम, गवर्नमेंट को ढेर सारा रेवेन्यू, रोजी रोटी लैक्स ऑफ, अभी कोरोना में सब बंद रहा था उनका इम्पोर्टेंस हमें पता चला कि कितने इंटरडिपेंडेंट थे, एक इंडस्ट्री बंद हो गया था। और मेरे ख्याल से अभी हमारा वक्त है उनको कुछ देने का वापस, so I am following with I had given letter to Mr. Modi also Prime Minister, so भरोसा है कुछ ना कुछ आ जाएगा पॉजिटिविटी। और मैं चाहता हूँ कि उनके ऊपर एक बड़ा बायोपिक मीन्स बिग स्टार 500 crores 1000 crores का ऐसा दादा साहब फाल्के का बायोपिक चाहिए, जिन्होंने न्यू डाली उनका बायोपिक 1000 crores का चाहिए विद बिग हीरो, तो वो सब सभी जगह जाएगा, उनके फैन फॉलोइंग हो गए एक एक टाइम तो लोग देख लेंगे, पता चलेगा दादा साहब फाल्के कितने महान हैं। अमिताभ बोलेगा और दूसरा कोई बोलेगा तो उसको मत निकले, मैं बोलेगा वो बोले ये तो फैमिली का आदमी है, दैट्स अ डिफरेंस, बट दैट विल डेफिनेटली गो इन लॉन्ग वे थ्रू योर इंस्टीट्यूट ऑल्सो बिकॉज यू विल बी ऑलवेज मैंशनिंग हिज नेम एंड गिव टेलिंग यू अबाउट हर सेंटेंस फैक्ट्री, तो फर्स्ट दे विल कम टू नो कि दादा साहब ने जैसे एम किया जैसे एक विलेज बॉय दादा साहब ऑल्सो फ्रॉम विलेज 100% देन ही केम टू नासिक दैट इज ऑल्सो वेरी स्मॉल सिटी, तो यू कैन सी इट फ्रॉम द विलेज लेवल और गांव का लेवल से भी फाल्के बन सकते हैं। और तो मेरे ख्याल से एक आपके इंस्टीट्यूट से और कुछ आएंगे तो डेफिनेटली दे विल स्प्रेड दैट वर्ड ना, कि ठीक है आपने इंस्टीट्यूट अभी छोटी है लेकिन पक्का डेफिनेटली इट विल ग्रो अप 100%. He worked as assistant actor. He knows the moods of the big star. He had worked with them. So he knows what's what. Like the Salman Khan or your tone of big names. Yes. It's very difficult. Thank you, sir. Wish you all the best. Thanks a lot. Thanks. Thank you. One minute. मतलब सब आ गए।
एक मिनट आप।